देखिए, बीजेपी प्रायोजित मुसलमानों के बदले मुसलमान 30 करोड़ भारत में रहते हैं, वो कहीं जाने वाले नहीं हैं। चाहे जितना हिंदू डराएं, भाजपा वाले डराएं, लेकिन मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि मुसलमान तो बहाना है। असली लड़ाई मनुवादी लोगों की एससी ओबीसी माइनॉरिटी समाज के साथ आदिवासियों से है। मुसलमान बहाना है, उन्हें जब जब मौका मिलता है तब वो अपनी बेटी मुसलमान को दे देते हैं। मुसलमान बहाना है, असली लड़ाई एससी ओबीसी को बर्बाद करने की है।